गुड मॉर्निंग। टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट यूनिट नंबर 3, दैट इज डेटा ट्रांसफॉर्मेशन। मिस में आवाज आ रही है ना? मिस में आवाज आ रही है ना? यस मैम। ओके। Now, what is data transformation? Data transformation is the process of data normalization, aggregation, summarization, and generalization. In data transformation, data is transformed or converted into specific format needed for many. Data transformation में जो data हो क्या हो जाता है, convert हो जाता है एक specific format में data convert करने के process को बोलते हैं data transformation. Various methods involved in transformation are number 1 smoothing, number 2 aggregation, number 3 generalization, number 4 normalization, and number 5 attribute construction. There are 5 methods of transformation. Let's see what is smoothing. Smoothing deals with removal of noise from data and it uses various techniques such as binning, clustering and regression. Smoothing में क्या होता है, जो noise होता है, extra noise data में से वो remove कर देते हैं। ये कौन सी techniques में आती है? Binning आती है, clustering आती है और regression आती है। Second है aggregation. Aggregation is similar to summarization operation on the data. Aggregation summarization operation जो हम data पे करते हैं उसी की तरह होता है. Data cubes are generated by aggregation process. Aggregation process में जो है data cubes generate होते हैं. Next है generalization. Generalization is similar to categorization where the hierarchy of data is formed. यहाँ पे data categorize होता है और यहाँ पे data categorize कौन से form में होता है? Hierarchical form में data categorize होता है, उसको बोलते हैं generalization. Number 4 है normalization. Normalization process scales the attribute value to certain upper or lower values or sometimes it convert the attribute value to certain range like 1 or माइनस वन और प्लस वन। इसमें जो है वो डेटा स्केल करते हैं या तो अपर वैल्यू में या तो लोअर वैल्यू में। कभी कभी उसकी रेंज क्या होती है, माइनस वन से प्लस वन में हो जाती है। ये होता है नॉर्मलाइजेशन में, क्या करता है एट्रीब्यूट वैल्यू को स्केल करते हैं। नंबर 5 है एट्रीब्यूट कंस्ट्रक्शन। एट्रीब्यूट कंस्ट्रक्शन आल्सो नोन एज फीचर कंस्ट्रक्शन इज यूज्ड फॉर क्रिएशन ऑफ न्यू एट्रीब्यूट वैल्यूज फ्रॉम द अदर सिमिलर वैल्यूज प्रेजेंट इन द डेटा सेट। डेटा सेट में जो दूसरे सिमिलर वैल्यूज प्रेजेंट होते हैं उसी वैल्यूज से न्यू वैल्यूज क्रिएट करते हैं। न्यू एट्रीब्यूट वैल्यूज को क्रिएट करने के प्रोसेस को बोलते हैं एट्रीब्यूट क्रिएशन। यहाँ पे हमने क्या देखे, 5 मेथड्स ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसफॉर्मेशन के 5 मेथड्स देखे। नाउ आवर नेक्स्ट टॉपिक इज डायमेंशन रिडक्शन। In machine learning algorithm, during classification, there may be case when we come across n number of dimensions or features or parameters or attribute. Machine learning algorithm में जब हम classification करते उस case में कभी कभी ऐसा हो जाता है कि बहुत सारे dimensions मिलते हैं या features मिलते हैं, n number of dimensions आ जाते हैं या features आ जाते हैं। All these features many times will classify the data into wrong classes due to certain values of number of features. बहुत सारे number of features होने की वजह से जो data classify होता है वो wrong classes में classify हो जाता है। क्यों wrong classes में classify होता है? क्योंकि जो features हमारे पास वो बहुत सारे features हैं। The motivation behind dimensionally reduction or dimension reduction is to cut down such unwanted dimension or feature which will finally classify the data set into correct class. तो हमारा अभी dimension reduction का जो main motivation है वो क्या है कि जो हमको unwanted values है, जो unwanted चीजें है उसको remove करना, unwanted dimensions को या features को remove करना, which will finally classify the data set into correct class. जो फिर क्या करेगा, finally जो data set से उनको correct classes में classify करेगा. More number of features can also lead to complex classification. अगर number of features ज्यादा है तो उससे classification भी कैसा होगा, complex होगा. Dimensionally reduction can also refer to the process of
कन्वर्टिंग अ सेट ऑफ डेटा हैविंग वास्ट डायमेंशन इन टू द डेटा विथ लेसर डायमेंशन इंश्योरिंग दैट इट प्रोवाइड सम और सेम और सिमिलर इंफॉर्मेशन। डायमेंशनल डायमेंशनली रिडक्शन क्या किसको रेफर करता है? कन्वर्टिंग, प्रोसेस ऑफ कन्वर्टिंग अ सेट ऑफ डेटा हैविंग वास्ट डायमेंशन, जिस डेटा का डायमेंशन जो है वो वास्ट डायमेंशन से वो लेसर डायमेंशन में कन्वर्ट करता है, उसको बोलते हैं अपन डायमेंशनली रिडक्शन। इट प्रोवाइड द सेम और सिमिलर इन्फॉर्मेशन, वो जो इन्फॉर्मेशन कैसे प्रोवाइड करता है, सेम इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, लेकिन डायमेंशन क्या करता है, वास्ट डायमेंशन से लेसर डायमेंशन में कन्वर्ट करता है, कौन? डायमेंशनली रिडक्शन। नाउ द फिगर शो टू डायमेंशन एक्स वन एंड एक्स टू, यू कैन सी द फिगर हियर, देर आर टू डायमेंशन दैट इज एक्स वन एंड एक्स टू विच आर लेट अस से मेजरमेंट ऑफ सेवरल ऑब्जेक्ट इन सेंटीमीटर एंड इंचेस। ये मेजरमेंट है कुछ ऑब्जेक्ट्स का, एक जो है एक्स वन डायमेंशन है वो सेंटीमीटर में और एक्स टू किस में, इंचेस में। इन मशीन लर्निंग दे विल कन्वे सिमिलर इंफॉर्मेशन एंड इंट्रोड्यूस अ लॉट ऑफ नॉइज इन सिस्टम, सो यू आर बेटर ऑफ जस्ट यूजिंग वन डायमेंशन। अगर दोनों डायमेंशन एक साथ यूज करेंगे तो उससे क्या होगा, वो इंफॉर्मेशन तो सिमिलर दे रहे लेकिन उससे सिस्टम में नॉइस क्रिएट होगा, इसलिए बेटर होगा कि सिर्फ वन डायमेंशन का ही यूज करें। हियर वी हैव कन्वर्टेड द डायमेंशन ऑफ डेटा फ्रॉम 2D टू 1D, यहाँ पे जो है वो डेटा कन्वर्ट होगा 2D से 1D में, विच हैज मेड द डेटा रिलेटिवली इजियर टू एक्सप्लेन। Now the process of dimensionally reduction can be divided into mainly two types. Number one, feature selection. Number two, feature extraction. अभी dimensionally reduction के दो methods हैं, एक है feature selection और second है feature extraction. What is feature selection? In this approach, the subset of the original set of variable or features or attributes are फॉर्म, जो ओरिजिनल सेट अपने पास वेरिएबल्स के या फीचर्स के जो ओरिजिनल सेट्स होते हैं उनके क्या फॉर्म होते हैं, सबसेट्स फॉर्म होते हैं। दिस सबसेट्स आर मॉडल्ड टू द क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम एंड द बेस्ट सबसेट इज चूजन व्हिच विल क्लासिफाई द डेटा सेट इनटू द प्रॉपर क्लासेस। ये सबसेट्स क्यों बनाते हैं, क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, और इसमें से जो वाला जो सबसेट जो है वो बेस्ट बेस्ट सबसेट रहेगा, जो एकदम प्रॉपर क्लासेस में डेटा सेट को क्लासिफाई करेगा वो सबसेट चूज करेंगे, जो सबसेट डेटा सेट्स को प्रॉपर क्लासेस में क्लासिफाई करेगा वो चूज करेंगे। देर आर थ्री वेज टू डू दिस, इसको करने के लिए थ्री वेज है। फर्स्ट क्या है, फिल्टर मेथड, सेकेंड है रैपर मेथड और थर्ड है एम्बेडेड मेथड। फर्स्ट क्या देखे हमने, किसके मेथड्स देख रहे, किसके प्रोसेस देख रहे, डायमेंशनली रिडक्शन के, कौन से दो, फीचर सिलेक्शन और फीचर एक्सट्रैक्शन। अभी फीचर सिलेक्शन के अंदर उसके थ्री वेज है, थ्री वेज से फीचर सिलेक्शन कर सकते हैं, नंबर वन फिल्टर मेथड, नंबर टू रैपर मेथड और नंबर थ्री एम्बेडेड मेथड। अभी नेक्स्ट है सेकेंड उसका प्रोसेस है फीचर एक्सट्रैक्शन। इन फीचर एक्सट्रैक्शन method transformation of the data from higher dimension space to fewer dimension spaces done, yahan pe jo data transform hota hai higher dimension se fewer dimension mein. The best technique for feature extraction is principal component analysis PCA algorithm, works with linear data set. Iska best technique kaun si hai फीचर एक्सट्रैक्शन करने के लिए, बेस्ट टेक्निक है वो है प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस। प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस एल्गोरिथम ये लीनियर डेटा सेट पर ही काम करता है। पीसीए आगे है एक्सप्लेन किया हुआ। नाउ आवर नेक्स्ट टॉपिक इज मेथड्स ऑफ डायमेंशनलिटी रिडक्शन। देर आर सेवन मेथड्स। फर्स्ट है मिसिंग वैल्यू रेशियोज, लो वेरियंस फिल्टर, High correlation filter, random forest trees, backward feature elimination, forward feature elimination, principal component analysis. Now let's see what is missing value ratio. From a given data set, if some columns or attributes or features has too many missing values, then it is not much useful feature. अगर कोई कॉलम में या एट्रीब्यूट में या फीचर में बहुत सारे मिसिंग वैल्यूज है तो वो फीचर यूजफुल होगा हमारे लिए, नहीं होगा। बाय कंसीडरिंग सर्टेन थ्रेशोल्ड वैल्यूज लाइक 4000 रिकॉर्ड, इफ थ्रेशोल्ड वैल्यू इज कंसीडर्ड एज 50%, मींस इफ एनी कॉलम हैविंग मोर देन और इक्वल टू 50% मिसिंग डेटा, देन इट कैन बी कंसीडर्ड यूजलेस और
रिमूव्ड। अगर हमारे पास 1000 रिकॉर्ड्स का एक कॉलम बना हुआ है, 1000 रिकॉर्ड्स है हमारे पास एक टेबल में, और उसमें से 50% वैल्यूज जो है वो मिसिंग है, तो वो उसका कुछ काम होगा, कुछ ये होगा, उसका मतलब ही नहीं है। 50% वैल्यूज मिसिंग होंगे तो वो क्या होगा, यूजलेस होगा, तो उसको बोलते हैं मिसिंग वैल्यू रेशियो। देन सेकेंड है लो वेरियंस फिल्टर। इन दिस टेक्निक इफ सपोज देर आर एट्रीब्यूट और फीचर विद सिमिलर टाइप ऑफ डेटा, दैट इज द वैल्यू ऑफ दैट कॉलम डज नॉट वेरी एट ग्रेट एक्सटेंट और द वैल्यूज आर इन द सेम रेंज। सपोज करो कि हमारे पास जो फीचर्स है उसके अंदर जो डेटा के टाइप्स है वो सिमिलर टाइप ऑफ डेटा है, कुछ ज्यादा उसमें डिफरेंस नहीं है, वेरी नहीं होता है डेटा, सेम टाइप का डेटा है, सेम रेंज का डेटा है, देन दैट फीचर अगेन बिकम यूजलेस, तो वो फीचर भी यूजलेस होगा एज देर इज लो वेरियंस और लो वेरियंस इन द वैल्यू। इसको बोलेंगे कि लो वेरियंस है क्योंकि सिमिलर टाइप ऑफ डेटा है, तो दो सेम टाइप के डेटा हम क्यों रखेंगे। दिस टाइप ऑफ कॉलम्स कैन बी आइडेंटिफाइड बाय कंसीडरिंग सम थ्रेशोल्ड, लाइक इफ देर आर 50% ऑफ दोस कॉलम्स हैविंग सिमिलर रेंज ऑफ वैल्यू देन दे आर यूजलेस एंड सच कॉलम्स कैन बी रिमूव्ड। अगर सेम टाइप का डेटा है, 50% डेटा अगर सेम है, तो वो क्या होंगे, हम रिमूव करेंगे क्योंकि वो यूजलेस है। नंबर थ्री है हाई कोरिलेशन फिल्टर। इन द डेटा सेट देर माइट बी सम कॉलम विच मे हैव वैल्यूज इन डिफरेंट फॉर्मेट। ऐसे भी कॉलम्स होते हैं जहाँ पे वैल्यूज कैसे होते हैं, डिफरेंट फॉर्मेट्स में होते हैं। फॉर एग्जाम्पल सपोज देर इज अ डेटा सेट यूज फॉर प्रिडिक्शन फॉर हाउस प्राइस एंड हैज, अभी हमको समझो यहाँ पे से एक डेटा सेट है जिससे हमको एक हाउस की प्राइस निकालने के प्रेडिक्शन करने का कि हाउस की प्राइस क्या होगी, एंड हैज से सम 50 फीचर्स और एट्रीब्यूट। नाउ सपोज हमारे पास 50 एट्रीब्यूट्स है उसके, मतलब 50 एट्रीब्यूट्स है उस डेटा सेट के। नाउ सपोज इफ देर इज वन रो विथ एरिया ऑफ हाउस इन स्क्वायर फीट एंड वन रो विथ द एरिया ऑफ हाउस इन स्क्वायर मीटर। एक रो है हमारे पास जिसके अंदर जो हाउस का ये है पूरा वो स्क्वायर फीट में है, और दूसरा है उसके अंदर स्क्वायर मीटर में। देन बोथ द कॉलम्स एक्चुअली प्रोवाइड सेम डेटा एंड हेंस ओनली वन केप्ट एंड अदर कैन बी रिमूव्ड। इसलिए हम क्या करेंगे, एक्चुअली वो डेटा तो सेम है, एक है वो किसमें स्क्वायर मीटर में और दूसरा स्क्वायर फीट में, लेकिन जो अंदर डेटा है वो सेम है, इसलिए हम क्या करेंगे एक कॉलम उसमें से रिमूव करेंगे और सिर्फ एक ही रखेंगे। नाउ नेक्स्ट है रैंडम फॉरेस्ट ट्रीज। डिसीजन ट्री और रैंडम फॉरेस्ट ट्रीज आर यूजफुल मेथड फॉर द सिलेक्शन फॉर द बेस्ट फीचर। बेस्ट फीचर सिलेक्ट करने के लिए ये मेथड यूज किया जाता है। सेट ऑफ सब ट्रीज आर मेड बेस्ड ऑन द टारगेट वेरिएबल। टारगेट वेरिएबल के बेस्ड पे हम जो सब ट्री है वो बनाते हैं और फीचर्स, एंड देन द सब ट्रीज प्रोवाइडिंग हाईएस्ट गेन फॉर दैट टारगेट एट्रीब्यूट और फीचर इज सिलेक्टेड एज द बेस्ट क्लासिफायर। उस टारगेट एट्रीब्यूट के लिए जो सब ट्री हाईएस्ट गेन प्रोवाइड करेगा उसको हम सिलेक्ट करेंगे एज अ बेस्ट क्लासिफायर। सो आउट ऑफ एन सब ट्रीज फॉर्म्ड विद वेरियस फीचर्स ओनली वन विद द हाईएस्ट गेन इज सिलेक्टेड एज द बेस्ट क्लासिफायर। एन सब ट्रीज है, बहुत सारे हमारे पास सब ट्रीज बने हैं, उसमें से जो भी हाईएस्ट गेन प्रोवाइड करेंगे उसको हम क्या सिलेक्ट करेंगे, एज अ बेस्ट क्लासिफायर सिलेक्ट करेंगे। ऑल अदर्स आर रिमूव्ड विच लीड टू रिडक्शन ऑफ मेनी फीचर्स, और दूसरे को क्या करेंगे, रिमूव करेंगे। नेक्स्ट है बैकवर्ड फीचर एलिमिनेशन। इन दिस टेक्निक इनिशियली ऑल द फीचर्स आर कंसिडर्ड एज इनपुट फीचर्स एंड देन वन बाय वन सम फीचर्स आर रिमूव्ड एंड इट इज इट्स इफेक्ट इज सीन। पहले क्या करेंगे, ऑल फीचर्स आर कंसिडर्ड, सब फीचर्स को एज अ इनपुट कंसिडर्ड करेंगे, सब फीचर्स लेंगे एंड देन वन बाय वन सम फीचर्स आर रिमूव्ड, वन बाय वन एक एक फीचर रिमूव करेंगे और देखेंगे कि इफेक्ट क्या होता है। If removal of any feature lead to increase in gain, then that feature is permanently removed. अगर एक कोई feature remove करने के बाद जो gain है वो increase हो जाता है, तो क्या करेंगे, हम उसको permanently remove करेंगे for certain classification. Classification के लिए उसको permanently remove करेंगे. क्यों remove करेंगे, अगर उसको remove करने के बाद जो हमारा gain है वो increase होता है तो उसको remove करेंगे. And if that feature lead to decrease in the gain, that feature is again added back to the classifier. लेकिन अगर उसको remove करने के बाद जो
जो गेन है वो डिक्रीज होता है, तो हमको गेन को डिक्रीज नहीं करना होता है, इसलिए हम उसको फिर से ऐड करेंगे क्लासिफायर में। ये होता है बैकवर्ड फ्यूचर एलिमिनेशन। इसमें स्टार्टिंग में क्या करते हैं, सारे फ्यूचर्स को एज ए इनपुट कंसिडर करते हैं और फिर एक एक रिमूव करके देखते हैं कि गेन इंक्रीज हो रहा है कि डिक्रीज हो रहा है। अगर इंक्रीज हो रहा है तो उसको परमानेंटली रिमूव करते हैं, और अगर डिक्रीज होता है तो उसको ऐड करते हैं फिर से। नाउ बैकवर्ड फ्यूचर एलिमिनेशन इज एन इटरेटिव प्रोसेस। ये एक इटरेटिव प्रोसेस होता है। ऑन एवरी इटरेशन इट इज चेक्ड फॉर वेयर टू रिमूव और कीप द फीचर। और हर इटरेशन में चेक करते हैं कि हमको इस फीचर को रिमूव करना है या इसको रखना है। द प्रोसेस इज ऑन गोइंग एंड स्टॉप व्हेन मैक्सिमम गेन और बेस्ट क्लासिफिकेशन इज डन। जहाँ पे हमको ज्यादा से ज्यादा गेन मिल रहा है, बेस्ट क्लासिफिकेशन मिल रहा है, तो वहां पे हम उस प्रोसेस को स्टॉप कर देंगे। Now number 6 is forward elimination, forward feature elimination. This technique is completely reverse of backward feature elimination. ये backward feature elimination की reverse है, इसमें उल्टा होता है। जैसे backward feature elimination में हम सारे features एक साथ लेते हैं, इसमें वैसा नहीं होता। It has only one similarity, that is also iterative process. ये भी iterative process है, और वो backward feature elimination वो भी iterative process ही था। इसमें क्या करते हैं, here initially only one feature is considered. वहाँ पे हम सारे features को consider करते थे as a input. यहाँ पे सिर्फ एक feature को consider करेंगे। On every iteration one more feature is added. और हर iteration में एक एक feature add करते जाएंगे। After adding that feature, if the system provide increase in gain, then that feature is kept, else that feature is removed. अगर add करने के बाद जो हमारा gain है वो increase हो रहा है तो उसको रखेंगे, otherwise क्या करेंगे, remove कर देंगे। Number 7 is principal component analysis. It is a dimension reduction tool that can be used to reduce a large set of variable to a small set that still contain most of the information in the large set. इसमें क्या करेंगे, ये dimension reduction का एक tool है, जहाँ पे क्या होता है कि large set of variable, variable के जो large set होते हैं उसको क्या करता है, small set में convert करता है, लेकिन जो information होती है वो same ही होती है। It is a mathematical procedure that transform a number of possibly or correlated variables into a smaller number of uncorrelated variables called as principal component P. यहाँ पे ये एक mathematical procedure होता है, यहाँ पे number of correlated variables convert होते हैं smaller number of uncorrelated variables में, called the principal component. PCA will be explained in the detail in the last section of this chapter. Apart from these techniques, linear discriminant analysis (LDA) and independent component analysis (ICA) are dimensionally reduction techniques. इसमें PCA को छोड़ के dimensionally reduction techniques और दो टाइप के हैं, एक है linear discriminant analysis that is LDA and second is इंडिपेंडेंट कॉम्पोनेंट एनालिसिस दैट इज ICA, और PCA मतलब प्रिंसिपल कॉम्पोनेंट एनालिसिस। ये क्या है, किसकी टेक्निक्स है, डायमेंशनली रिडक्शन की टेक्निक्स है। समझ में आया? अच्छा, अभी लेट्स रिपीट। डेटा ट्रांसफॉर्मेशन में क्या होता है, डेटा ट्रांसफॉर्मेशन में डेटा ट्रांसफॉर्म होता है एक स्पेसिफिक फॉर्मेट में, राइट। मेथड कौन से है डेटा ट्रांसफॉर्मेशन के, स्मूथिंग, एग्रीगेशन, जनरलाइजेशन, नॉर्मलाइजेशन, एट्रीब्यूट। व्हाट इज डायमेंशन रिडक्शन, डायमेंशन रिडक्शन डायमेंशन रिडक्शन में जो हमारे अनवांटेड डायमेंशंस होते हैं उसको रिमूव करते हैं, ताकि जो हमारा डेटा सेट है वो क्लासिफाई, करेक्ट क्लास में क्लासिफाई हो जाए, इसलिए जो अनवांटेड डायमेंशंस है उसको रिमूव करते हैं।
अच्छा, डायमेंशनलिटी रिडक्शन के कितने प्रोसेस है? डायमेंशनलिटी रिडक्शन के प्रोसेस कितने हैं? टाइप्स, सेवन फीचर्स इन डायमेंशनली रिडक्शन के टाइप्स, वो तो दो मेथड्स है, टाइप्स, मेथड्स पर टाइप्स टू टाइप्स, फीचर्स फीचर कौन से सिलेक्शन, टू? हाँ, फीचर एक्सट्रैक्शन, अच्छा, फीचर फीचर्स कितने फीचर्स सिलेक्ट कर सकते? फीचर सिलेक्शन करने के कौन से वेज है? थ्री वेज, फिल्टर मेथड, रैपर मेथड, एम्बेडेड मेथड। और डायमेंशनलिटी रिडक्शन के मेथड्स? सेवन, मिसिंग वैल्यू रेशियो, लो वेरिएंस फिल्टर, हाई फिल्टर, रैंडम फॉरेस्ट, बैकवर्ड फीचर एलिमिनेशन, फॉरवर्ड फीचर एलिमिनेशन, प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस। मिसिंग वैल्यू रेशियो में क्या होता है? अनलेस कॉलम जो रहते हैं उसको रिमूव करते यूजलेस कॉलम रिमूव, लो वेरिएंस फिल्टर में इसमें भी वैसा ही होता है। हैं। हाई कोरिलेशन फिल्टर में, हाई कोरिलेशन फिल्टर में जो हमारे पास डेटा रहता है, वो उसका जो डेटा रहता है वो सेम रहता है, लेकिन अलग अलग फॉर्मेट में रहता है। जैसे कि एग्जांपल देखे थे हमने, क्या देखे थे, जो हमारे पास एक हाउस की प्राइस का प्रेडिक्शन करना था, और एक था वो हमारे पास स्क्वायर फीट में था डेटा, और एक था स्क्वायर मीटर में था उस हाउस का डेटा। तो स्क्वायर फीट और स्क्वायर मीटर में से कोई एक ही डेटा रखेंगे और एक डेटा रिमूव करेंगे। नेक्स्ट था रैंडम फॉरेस्ट, रैंडम फॉरेस्ट में क्या रहता? यहाँ पे सब ट्रीज बनाते हैं, सब ट्रीज का सेट बनाते हैं जो किस पे बेस्ड रहते हैं, टारगेट वेरिएबल्स पे या फीचर्स पे। फिर उस सब ट्रीज का हाईएस्ट गेन निकालते हैं, और जो सब ट्री हाईएस्ट गेन देता है उसको एज अ बेस्ट क्लासिफायर सिलेक्ट करते हैं। इसके बाद बैकवर्ड फीचर एलिमिनेशन में क्या करते हैं? उसमें सबसे पहले ऑल फीचर्स को कंसिडर करते हैं एज ए इनपुट फीचर, फिर क्या करते हैं, वन बाय वन एक एक रिमूव करते जाते हैं, और रिमूव करने के बाद देखते हैं कि क्या होता है। अगर गेन इंक्रीज होता है तो उसको परमानेंटली रिमूव करते हैं, और अगर उसको रिमूव करने के बाद गेन डिक्रीज होता है तो उसको फिर से ऐड करते हैं। और फॉरवर्ड एलिमिनेशन में इसका उल्टा होता है, पहले एक एक ही फीचर को कंसिडर करते हैं, फिर उसके अंदर ऐड करते जाते हैं। अगर ऐड करने के बाद इंक्रीज हो रहा है तो उसको ऐड ही रखते हैं, अगर डिक्रीज हो रहा है गेन तो उसको रिमूव करते हैं। और पीसीए, पीसीए ये भी एक डायमेंशनलिटी रिडक्शन का ही मेथड है, टेक्निक है। इसमें जो हमारा लार्ज सेट ऑफ डेटा, लार्ज सेट ऑफ वेरिएबल्स रहता है, उसको कन्वर्ट करके स्मॉल सेट ऑफ वेरिएबल्स में कन्वर्ट करते हैं, लेकिन जो इंफॉर्मेशन रहती है वो वैसे ही रहती है। ठीक है, एंड कर देती हूँ।